सो हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू बैक माय चैनल एट सुमन ब्लॉग्स। एंड अभी मॉर्निंग के बज रहे हैं 6:30 और ये जो वीडियो है ये एकदम मॉर्निंग में ही बनाने वाली वीडियो है और मैं तो इसको इसी वक्त बना पाऊँगी। तो वो आप थंबनेल देख के आपको पता चल गया होगा। तो कैसे हैं आप? होप सो अच्छे होंगे। सो फ्रेंड, ये है एक चैलेंजिंग वीडियो जिसकी रिक्वेस्ट काफ़ी आ रही है, बहुत ज़्यादा। ऑलरेडी मैंने इसके 2 पार्ट बनाए हुए हैं। तो ये है यॉर्निंग होल्डिंग चैलेंज। मतलब जब आपको उबासी आती है तो उसको होल्ड करना बड़ा मुश्किल होता है, क्योंकि जब उबासी आती है तो हमारा मुंह खुल जाता है, पर वो कंट्रोल करना है कि हमको मुंह बंद करके रखना है। मेरे लिए तो ये बहुत मुश्किल है और अभी मैं उठ गई हूँ, मगर ऐसा लग रहा है मैं सो रही हूँ। तो बगल में स्कूल है, तो स्कूल में घंटियाँ बजती हैं बिकॉज पीरियड चेंज होते हैं। सो फ्रेंड, वीडियो है उबासी चैलेंज के ऊपर जिसको होल्ड करना है। उम्मीद है कि आपको वीडियो पसंद आएगी। एंड मैंने 2 पार्ट बनाए हुए हैं, तो प्लीज़ जो पहले के 2 पार्ट है उसको भी आप बहुत ज़्यादा प्यार दें। और ये जो है अभी पार्ट 3 ये भी आपकी रिक्वेस्ट पे ही है, बहुत ज़्यादा रिक्वेस्ट पे है। तो प्लीज़ आप ये तीनों पार्ट को बहुत ज़्यादा प्यार दीजिएगा। अगर ये वीडियो जो तीनों वीडियो है अगर अच्छा आप लोगों ने इसको सपोर्ट किया तभी आप जो नेक्स्ट वीडियो मुझे बोलोगे तभी मैं बनाऊँगी, अदरवाइज़ मैं नहीं बना पाऊँगी। बिकॉज़ मुझे भी वीडियो बनाने के लिए टाइम निकालना है, प्लस उसके लिए वो एक्ट, ये तो एकदम नेचुरल चीज़ें हैं उबासी वाला, बट इसके लिए भी टाइम होना चाहिए। किसी भी वक्त नहीं बना सकते इसको। मैं तो नहीं बना सकती क्योंकि मैं सिर्फ मॉर्निंग में सो के जो उठती हूँ फिर रात में सोती हूँ, दिन दोपहर ऐसा कोई टाइम ही नहीं है। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं।